योचना जी प्लीज पिकअप द कॉल। योचना जी किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है, प्लीज कॉल उठाएं और बात करें। योचना जी प्लीज पिकअप द कॉल। योचना जी कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बहुत जरूरी काम है तो आपके पास कॉल लगाया है। योचना जी प्लीज कॉल उठाएं और बात करें। मिसेस योचना प्लीज पिकअप द कॉल। योचना जी कोई आपको याद कर रहा है, एक बार नहीं आपको बार बार कॉल कर रहा है, प्लीज उसका कॉल उठाएं और बात करें। योचना जी प्लीज पिकअप द कॉल।